Hello everyone, welcome to AppReplace Academy for Civil Services. This is a video on daily news and editorial analysis, which I'll be covering from the Hindu and Indian Express. So the most important news and editorial would be discussed in this session. So let's get started with today's topic list. Today is 28th of September, the 1st, India Gate first herbicides tolerant and non-GM rice. Second, DRDO test Akash Prime missile. Third, latest employment survey released. This is a quarterly survey which is being released by Ministry of Labour. And the second last is PM launches health ID for every citizen. And the last is revitalizing PM Kusum. So this is an editorial, an important editorial that will contribute both in your prelims as well as in the mains examination. Apart from this, there would be some MCQ based question at the end of this video. And these questions would be based on current affairs to help you in the upcoming prelims examinations. Right, so without any further ado, let's get started. And those of you who are new to our channel, do not forget to subscribe AppReplace Academy for Civil Services on YouTube. If you like this video, do not forget to give a thumbs up. So the first news of the day, that is India gets first herbicide tolerant and non-GM rice. This is something which is important for your general studies paper 3, e-technology in the aids of farmer, right? So this is more of biotechnology. So you can expect a questions on biotechnology as well whenever there is a new discovery taking place in the country. So what is there in this news? Basically, jo IARI, Indian Agriculture Research Institute, they have recently developed a country first ever non-GM. This is non-genetically modified herbicide tolerant rice varieties. Iske bahut sare benefits hai. I will let you know what are the important benefits of this variety of rice. And this variety of rice is going to be inaugurated by Prime Minister today itself. So the Prime Minister will dedicate the first ever non-GM herbicide tolerant rice variety to the nations by today itself, that is 28th of September. So Prime Minister aaj inaugurate karenge, and this would be given to all other farmer community that can be help with this new variety. Now, kya hai is new varieties of rice mein? Do nye variant developed kiye gaye hain. First is Pusa Basmati 1979 and the other is Pusa Basmati 1985. So both of them have been developed by IARI, that is Indian Agriculture Research Institutes. Aur report ke mutabik jo Pusa Basmati 1979 hai, 1979 and all of 1985 ki baat kare, they have been a breed crossing with the existing popular variety of Pusa 1121 and Pusa 1509, right, respectively with Robin. So in this the thing which is important ki crossing kya hoti hai, biotechnology ke jo sections hai, khas karke those of you who have studied till class 12, aapne agar genetics padha hai, to you must be easy, it would be very easy for you to understand, but you don't have to get into such details. Aapko bas ye pata rakhna hai ki kis organization ne isko developed kiya hai, aur jo basmati ki jo variety hai uske aapko latest number yaad rakhne, that is 1979 and 1985, that's it. UPSC will not get into such details that kiske sath crossing hai aur Pusa ki jo existing variety hai wo kya hai, so that is not that important, right? Now benefits of new variety of rice ki agar baat karein, ye jo naye variants hai, jo do naye variant hai, that can be directly seeded into significantly, aur ye ek bahut hi significant efforts hogi jahan pe saving water ki taraf ek initiative li gayi hai, and labor would also be less, labor would be required compared to the conventional transplanting. So this is the first advantage of the new variant. Second, jo rice ki varieties hai can be directly seeded into and significantly save water and labor. This is the same point which has been repeated. You can reduce this point, right? This is the repeated one. Now this type of rice contain the mutant acetolactate cyanase, jisko ALS gene bhi kehte hain. This will allow farmer to spray imazithropyr, that is a spectrum herbicide control weeds. So ab inki zarurat nahi padegi, ye sari cheezon ki upar se jo spray karte the farmers, unki ab koi zarurat nahi padegi. So if it is being asked in examination, jo ALS gene hai wo kisse related hai, so this would be related with rice, right? So ye aapko jo basic points hai wo dhyan mein rakhne hai. Now DRDO test Akash Prime missile, this is something which is important for general studies paper 3. Achievement of India science and technology, indigenous technology and development of new technology.
तो रिसेंटली जो DRDO है, दैट इज डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने सक्सेसफुली नई वेरिएंट ऑफ आकाश मिसाइल को टेस्ट किया है. दिस वेरिएंट इज नोन एज आकाश प्राइम. आकाश इज बेसिकली सरफेस टू एयर मिसाइल. दिस इज सरफेस टू एयर मिसाइल, तो सैम बोल सकते हो आप इसको शॉर्ट में. एंड दिस कैन बी इंटीग्रेटेड. यहाँ पे जो इसकी टेस्टिंग हुई चांदीपुर जो उड़ीसा में, वहाँ से इस टेस्टिंग रेंज को यहाँ से कंडक्ट की गई. सो इन नॉट इन UPSC बट इन मेनी अदर एग्जामिनेशन दे कैन आस्क यू द प्लेस फ्रॉम वेयर द टेस्ट हैज एक्चुअली बीन टेकन प्लेस. सो द आंसर वुड बी चांदीपुर इन उड़ीसा. सो दिस इज द टू इमेज. दिस इज द एक्चुअल इमेज ऑफ द बेसिकली जो आकाश प्राइम है जो एक्चुअल में कंडक्ट की गई वहाँ साइट की चांदीपुर की एक इमेज है. एंड दिस इज द सेकेंड इमेज ड्यूरिंग द रिपब्लिक डे सेरेमनी विच हेल्ड इन इंडिया गेट. तो वहाँ पे द गवर्नमेंट यूज टू शो वॉट आर द मिसाइल्स थे, तो यहाँ पे वो डेमोन्स्ट्रेट की जाती है. तो उसकी इमेजेस हैं, ये दो इमेजेस हैं, राइट. नाउ फीचर्स ऑफ आकाश प्राइम की अगर बात करें, सो द न्यू वर्जन ऑफ आकाश प्राइम इज एन इंटरसेप्टेड एंड डिस्ट्रॉयड अनआर्म्ड एरियल टारगेट. जो मिकिंग एनिमी एयरक्राफ्ट है उसको आराम से टारगेट करके ये डिस्ट्रॉय कर सकती है. एंड इन कंपेरिजन टू द एग्जिस्टिंग आकाश सिस्टम, जो आकाश प्राइम है दैट इज इक्विप्ड विद इंडिजिनस एक्टिव रेडियो फ्रिक्वेंसी सीकर्स, राइट, टू इम्प्रूव द एक्यूरेसी. जो टारगेट की एक्यूरेसी है उसको बहुत ही अच्छे तरीके से अब टारगेट की जा सकती है. एंड इवन जो रेडियो फ्रिक्वेंसी उसमें लगी हुई है दैट विड हेल्प टू एक्चुअली टारगेट द स्पॉट, राइट. अदर इम्प्रूवमेंट्स की अगर बात करें, ये इंश्योर करेगी कि जो रिलायबल परफॉर्मेंस है लो टेम्परेचर में भी, खास करके ऐसे इन्वायरमेंट में हाई एल्टीट्यूड्स के जो रीजन्स हैं वहाँ पे इनमें मदद मिलेगी. मॉडिफाइड ग्राउंड एंड एग्जिस्टिंग आकाश वेपन्स कैन बी यूज टू हैव अ फ्लाइट टेस्ट. और अगर बात करें रेंज स्टेशन की, एंड दैट टेस्ट साइट्स दैट इंक्लूड रडार, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल टारगेटिंग सिस्टम ऑल्सो नोन एज EOTS, दिस इज समथिंग which is important for your prelims also. So EOTS की बात करें या फिर telemetry station monitor and missile trajectory और flight parameters, इन सारे चीज़ों में जो station जो range stations हैं उसकी benefits होंगे, right. So the range station at the test sites include all these three important parameters. Now the latest employment survey release, this is something which is important for general studies paper 2, government policies and intervention for the development of various sectors. बात करें Ministry of Labour and Employment की, इन्होंने recently एक first quarter of जो first quarter है उसके quarterly employment survey बताए हैं. This is something which is very important because we are seeing green shoots in our economy, revival of economy is there. इवन जो भी सेक्टर्स की परफॉर्मेंस काफ़ी नेगेटिव रही थी वो भी थोड़ी बहुत ठीक हो रही है, राइट. सो द केसेज ऑफ COVID-19 इज नॉट दैट मच, इट इज़ कंट्रोलेबल. इट इज़ ऑलमोस्ट 30,000 अ डे, 30,000 to 35,000 अ डे. और बात करें अगर खास करके वैक्सीन्स की, तो वैक्सीन की जो पेस है वो भी बढ़ी है इंडिया में. सो वी कैन एक्सपेक्ट कि इकोनॉमी में एक ओवरऑल ग्रोथ देखी जा सकती है. सो दिस टाइप ऑफ सर्वे, एम्प्लॉयमेंट सर्वे, वुड हेल्प अस टू अंडरस्टैंड कि वॉट इज द ग्राउंड रियलिटी. क्या क्या फाइंडिंग है सर्वे के, सर्वे ने अपने फर्स्ट क्वार्टर वाले जो रिपोर्ट जारी की उसमें ये बताया गया है कि जो जॉब है दैट हैज़ इंक्रीज्ड बाय 29% सिंस 2013. तो ये ओवरऑल है पूरी 7 साल की जो, खास करके ब्रीफ अगर आप देखना चाहें तो दिस इज अबाउट द 29% इंक्रीज. बट दिस इज नॉट द ग्रेट नंबर विच इज बीइंग कोटेड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. नाउ फीमेल वर्कर्स की अगर बात करें, दिस हैव शोन द डिक्लाइन बाय 31% इन द सिक्स इकोनॉमिक सर्विस टू 29%. नाउ 27% एस्टैब्लिशमेंट ऐसे थे जिनमें काफ़ी ज़्यादा री एंट्रेंचमेंट की गई थी. बट यहाँ पे सिल्वर लाइनिंग ये है कि जितने भी लोग अभी इस टाइम पे काम किए थे लॉकडाउन में, उसमें 81% लोगों को फुल वेजेस दी गई है ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ March 25 to June 30. So the pay, because some people also complain about the wages they have actually not received, but government wanted to ensure कि जो भी ऐसे sectors हैं जो government registered sectors हैं वो सारे worker को पूरी तरह से pay off करें. Now you can see the sector wise performance, अगर compare करें सारे sectors में तो सबसे worst performance जो रही थी वो दो sector की है, that is restaurant and trade. So restaurant has like -13% of negativity एंड ट्रेड में -25% तक नेगेटिव ग्रोथ रेट की गई है. सो सबसे ज़्यादा अगर आप एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ की अगर बात करें, सो दिस इज़ IT BPO, देन वी हैव हेल्थ, ट्रांसपोर्ट,
फाइनेंशियल सर्विसेज, कंस्ट्रक्शन, ऑल्दो कंस्ट्रक्शन में भी वर्कर की ज़रूरत पड़ती है, वर्कर ओरिएंटेड सेक्टर्स हैं, तो यहाँ पे भी थोड़ी कमियाँ देखी गई हैं. एजुकेशन, बिकॉज ऑल द स्कूल एंड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, कोचिंग वेयर कम्प्लीटली शट, सो यहाँ पे भी एम्प्लॉयमेंट में गिरावट हुई है. मैन्युफैक्चरिंग इज स्लोइंग विथ स्लोअर पेस, दे आर कमिंग अप, दे आर रिवाइविंग, तो यहाँ पे 22% तक की, राइट. सो एंड दिस इज द टाइम लैग बिटवीन द अप्रैल टू जून 2021, राइट. सो एक आपको एक क्रोनोलॉजी पता चल गई कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुई है और किस जगह पे ज़्यादा गिरावट हुई है. सो इट इज़ अंडरस्टेबल कि दो चीज़ें, रेस्टोरेंट और ट्रेड, वर द वर्स्ट हिट. एडवांटेजेस ऑफ द सर्वे, इस तरह के सर्वे के क्या बेनिफिट्स होते हैं और हाउ अ गवर्नमेंट गेट एन आइडिया एंड टू इंश्योर कि जो आने वाले समय में किस तरह की रोड मैप होनी चाहिए. क्वार्टरली एम्प्लॉयमेंट की अगर बात करें सर्वे की, सो दिस वुड बी यूजफुल फॉर द पॉलिसी मेकर्स. They need to keep in mind that yes, these are the real-time conditions and accordingly we have to work so that we ensure कि जो beneficiaries हैं, जो सबसे ज़्यादा vulnerable हैं society में, उनको benefits ज़्यादा से ज़्यादा मिले. And the survey would be help public as well as they could focus on learning skill and for tackling the workforce. कि किस workforce में कहाँ ज़्यादा गिरावट है, which is the sector which is improving, where we can revive, where we need to put our effort, where we need to give a financial backing, everything can get an aid from this type of survey. Now this survey would be significant in policy making in general and framing the national employment policy. Our government in future national employment policy banati hai, to is tarah ke jo survey kiye gaye hain wo kafi zyada madadgar sabit ho sakte hain. And if it is being asked in general studies paper, you can quote this, or बेसिकली अगर इंटरव्यू में भी आपसे पूछा जाए पर्सनालिटी टेस्ट में, तो ये सब चीज़ें आप बता सकते हैं वहाँ पे, राइट. प्रधानमंत्री लॉन्चेस हेल्थ आईडी फॉर एवरी सिटीजन. दिस इज समथिंग अ फॉलो अप न्यूज़ फ्रॉम यस्टरडे, बट इट इज़ इम्पॉर्टेंट, दैट इज़ व्हाई आई एम कंसीडरिंग दिस न्यूज़ एज एन इम्पॉर्टेंट एंड सम रेलेवेंट पॉइंट दैट इज़ अगेन इम्पॉर्टेंट फॉर यू टू नो, राइट. सो दिस इज़ मोर और लेस वॉट एवर न्यूज़ वी हैव कवर्ड. अगर आपने कल की वीडियोज़ नहीं देखे तो कल के और आज की वीडियो देख के you can get the complete idea about the health ID. Something which is important for general studies paper 2, issues related to development and management of health. The Prime Minister ne kal hi Ayushman Bharat Digital Mission ko launch kiya hai. Ye ek initiative hai that will bring a revolutionary change in the Indian health facilities. Iske kya kya advantage hai, benefits hai, main aapko sab cheez bataunga. It will improve the ease of living, digitally protected and health records of the people. खास करके जितने भी आप टेस्ट करवाते हैं उन सारे टेस्टिंग की एक रिपोजिटरी बनाई जाएगी, एजेंसियाँ उनको रिकॉर्ड करके रखेगी, सो दैट यू डोंट नीड टू गो फॉर टेस्ट वेरी फ्रीक्वेंटली. कई बार टेस्ट के रिपोर्ट्स इंडिविजुअल के पास नहीं होते हैं, सो दे हैव टू गो फॉर अ टेस्ट रिपीटेड नंबर ऑफ टाइम्स, राइट. एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम जब एक बार आपके रिकॉर्ड मेंटेन हो जाएगी, सो यू डोंट नीड टू गो एनीवेयर एल्स. अगर वो बहुत ज़्यादा लंबी ड्यूरेशन की नहीं है, सो दैट टेस्ट कैन बी यूटिलाइज बाय द डॉक्टर्स. सो द मिशन वुड क्रिएट अ सीमलेस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म दैट वुड इनेबल द इंटरऑपरेबिलिटी विद द डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम. तो पूरे चीज़ों को इंटीग्रेट करने की कोशिश की गई है, सो दैट एवरीथिंग कैन बी ब्रिंग डाउन अंडर वन अम्ब्रेला एंड इंडिविजुअल हु वॉन्टेड टू शेयर देयर इंफॉर्मेशन कैन ऑल्सो get that from the repository and they can finally avail the benefits of getting all their documents at one place. So this digital mission is going to be a holistic health model. How this is going to be a holistic health model, just to tell you, if this Ayushman Bharat, which is also a digital mission, this would connect the digital health solutions jitne bhi hospital hai across country. If you talk pan India, this would help that all hospital would be integrated with all the data that would be collected with the individual. So jo repository connect banai jayegi, that would be connected pan India, right. And the unique ID that would be given to each and every individual would be the part of this program. Jis tarah se aapke paas aadhar card hai, accordingly you will be getting a health ID. So most of you who have been vaccinated, you also must have got health ID or ID something at that point of time also, right. So Aadhaar ke saath linked ki ja rahi hai, jitne bhi individual hai unke ek health ID bhi banai jayegi. This seeks to give control over their health data and digital personal health record, but iske kuch apne challenges hain, we'll understand that also. So what is this Ayushman Bharat digital mission? Kuch salient features: create a seamless and online platform through wide range of services, information infrastructure services. ये enable करेंगी exchange of longitudinal health records को
सिटीजन के कंसेंट्स के बिना कोई भी इंफॉर्मेशन को शेयर नहीं किया जाएगा. सो दिस इज अ मैंडेटरी प्रोविजन विच इज अगेन अ चैलेंज इन टर्म्स ऑफ यू नो वेयर द प्राइवेसी इज बीइंग प्रमोटेड. और इस तरह की चीज़ों की अगर बात करें तो डेटा की प्राइवेसी अभी इंडिया में स्टिल वी डू नॉट हैव सच रूल्स. विल अंडरस्टैंड दैट ऑल्सो. नाउ इंश्योर सिक्योरिटी, कॉन्फिडेंशियलिटी, प्राइवेसी ऑफ हेल्थ और पर्सनल इंफॉर्मेशन को सिक्योर करना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा इस टाइम. So this initiative will play a very important role in eliminating the medical problems जो poor हैं, जो middle class section of societies हैं, जो बार बार test नहीं करा सकते हैं. You know, out of the pocket expenses जो है OPE India में वो काफ़ी high है. So that is creating a problem and which has ultimately led to the poverty in country to many other section of the society. और बात करें every citizen would get an health ID that would be having a digital records maintained with the government agencies. एक्सपर्ट ने प्राइवेसी कंसर्न्स के रिगार्डिंग बात रेज की है. जैसे मैंने आपको बताया था हर एक इंडिविजुअल की जो टेस्ट के रिकॉर्ड्स हैं वो डिजिटली रखी जाएंगी. तो यहाँ पे प्राइवेसी कंसर्न है कि किसी इंडिविजुअल की जो इन्फॉर्मेशन है बिना उनके कंसेंट्स की ना दी जाए. और इंडिया में अभी भी हमारे पास डेटा प्रोटेक्शन की लॉज नहीं है. तो उसकी खामियाँ ये है, उसकी नेगेटिविटी ये है कि किसी को वापस से फिर एक्शंस नहीं लिए जा सकते, पुलिस उन पे कुछ एक्शन नहीं ले पाएगी बिकॉज वी डू नॉट हैव एनी रूल्स. एंड बहुत सारे अभी ऐसे क्लॉजेज नहीं बने हुए कि अगर इस तरह की चीज़ें होती है तो किस तरह से उनको पनिश किया जाएगा. सो राइट, सो दिस इज अ टाइम वेयर गवर्नमेंट नीड टू कम अप विद द डेटा प्रोटेक्शन सो दैट इट कैन इंश्योर द प्राइवेसी इन ईच एंड एवरी सेक्टर. स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट दिस, सो हेल्थ डेटाज वुड बी अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. बेनिफिशरीज की अगर बात करें आयुष्मान भारत स्कीम जो कि काफ़ी पहले लॉन्च हुई है, 2018 में इसको लॉन्च की गई थी. अभी तक 20 मिलियन ऐसे सिटीजन है जिनके ने इसकी बेनिफिट ली है. लोगों की ट्रीटमेंट की गई है, फ्री ट्रीटमेंट इज देयर अंडर दिस आयुष्मान भारत स्कीम, राइट. और काफ़ी ज़्यादा इसमें वुमेन्स की संख्या भी है, तो हाफ ऑफ देम आर वुमेन्स, राइट. सो दिस वॉज लॉन्च इन 2018 इन सेप्टेम्बर एंड सो फार 23,000 हॉस्पिटल हैव बीन इम्पैनल्ड अंडर द स्कीम एंड 40% ऑफ विच आर द प्राइवेट सेक्टर. जितने भी हॉस्पिटल इम्पैनल्ड किए गए हैं उसमें 40% ऐसे हॉस्पिटल्स हैं जो कि प्राइवेट सेक्टर्स के हैं, राइट. सो दिस इज अगेन विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ना रिवाइटलाइजिंग PM कुसुम, दिस इज समथिंग विच इज़ इंपॉर्टेंट फॉर जनरल स्टडीज पेपर टू, गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड इंटरवेंशन फॉर द डेवलपमेंट ऑफ वेरियस सेक्टर. सो दिस इज बेसिकली एन एडिटोरियल विच टॉक्स अबाउट PM कुसुम स्कीम एंड हाउ is this going to be a game changer. So let's understand what is there in this editorial. I have segregated this into three subheads. So components of PM Kusum, benefits of PM Kusum or tackling the challenges. So challenges mein main aapko kuch 5 important challenges bataunga, uske remedies bataunga ki kaise in problem ko handle ki ja sakti hai, right. And the entire theme of this editorial talks about PM Kusum. सो बेसिकली अगर बात करें यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ पावर रिन्यूएबल एंड एनर्जी, इन्होंने रिसेंटली रिव्यू किया है PM कुसुम स्कीम को जो रीअफर्म करती है गवर्नमेंट की कमिटमेंट टूवर्ड्स द एक्सेलरेटिंग सोलर पंप एडॉप्टेशन. फार्मर के बेनिफिट्स के लिए सोलर पंप एडॉप्टेशन की बात कही गई है. सो द स्कीम वॉज लॉन्च इन 2019 और पूरा जो एम है स्कीम का इज़ टू हेल्प फार्मर टू हैव एक्सेस रिलायबल डे टाइम सोलर पावर इरीगेशन सिस्टम. Because you know, electricity bill is something which is again a burden for farmer. तो इस तरह के जो solar power irrigated system होंगे वो वहाँ पर cost effective काफ़ी ज़्यादा होंगे. It will reduce the power subsidies and it will decarbonize the agriculture. Now PM कुसुम के कुछ 3 important components हैं, prelims के लिए भी ये काफ़ी important है आपके लिए. So this consists of 3 important components जहाँ पर total capacity 3.8 GW की रखी गई है by 2022. तो जो पहली कंपोनेंट है वहाँ पे 10,000 MW डिसेंट्रलाइज्ड ग्राउंड माउंटेड ग्रिड बनाने की बात की गई है. दैट वुड बी कनेक्टेड विद द पावर प्लांट, राइट. दिस इज विद अ रिन्यूएबल पावर प्लांट. द कंपोनेंट बी इज इंस्टॉलेशन ऑफ 2 million स्टैंड अलोन सोलर पावर एग्रीकल्चर पम्प्स. तो सिर्फ अकेले ऐसे स्टैंड अलोन एग्रीकल्चर पम्प्स बनाए जाएंगे 2 million ऐसे ऐसे शहरों पर जहाँ पर इनकी ज़रूरतें हैं. द टोटल नंबर वुड बी 2 million. कंपोनेंट सी, solarization of 1.5 million grids connected to solar power in the agriculture pumps, right. So government is trying to increase the solar power in the rural area as well as the area where the electricity has still not reached.
बेनिफिट्स की अगर बात करें पीएम कुसुम की, तो पीएम कुसुम ने फार्मर को अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंसेंटिव देने की कोशिश की है। सोलर पंप्स और उनके फील्ड्स में जो भी इरिगेशन सिस्टम से रिलेटेड जो इक्विपमेंट्स चाहिए होती हैं उनको, उनके बेनिफिट्स उनको दिए गए हैं। एंड दे कैन यूज़ वन ऑफ द थ्री डिप्लॉयमेंट मॉडल, तीन मॉडल हैं इसमें। इस मॉडल में खास करके अगर इरीगेशन सिस्टम या पम्प्स की बात करें तो इसमें फर्स्ट है ऑफ ग्रिड सोलर पावर पम्प्स, सोलराइज एग्रीकल्चर फीडर्स और ग्रिड कनेक्टेड पम्प्स, राइट। तो इसमें कुछ बैरियर्स भी हैं। बैरियर्स टू अडेप्टेशन इज द लिमिटेड अवेयरनेस अबाउट द सोलर पम्प। फार्मर आर एक्चुअली नॉट अवेयर कि उनको इतने सारे बेनिफिट्स गवर्नमेंट की तरफ दी जा रही है, बट वो जो अपफ्रंट कॉस्ट है उस मोटर की वो भी उनके लिए अफोर्ड करना काफ़ी मुश्किल होता है। नाउ किस तरह से ये सारे जो चैलेंजेस हैं, पीएम कुसुम गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से कोशिश की कि दे ट्राइंग टू पुट एन एफर्ट्स सो दैट ऑल फार्मर गेट बेनिफिटेड, बट इसके अपने कुछ चैलेंजेस है। विल सी व्हाट आर द चैलेंजेस। सो दे आर सेवरल सजेस्टेड ट्रैकलिंग विद द मेरिटेड चैलेंजेस, और पीएम कुसुम को इम्प्लीमेंट करने में क्या क्या काम करने की ज़रूरत है, जो चैलेंजेस है उसके साथ साथ मैं आपको सॉल्यूशंस बताऊंगा कि व्हाट आर द सॉल्यूशंस दैट शुड बी इनकॉर्पोरेटेड, राइट। द फर्स्ट इज एक्सटेंड द स्कीम टू द जो टाइमलाइन है उसको बढ़ाने की ज़रूरत है। जो इंडियन डिस्कॉम कंपनी जो सरप्लस में काम कर रही है, दे नीड टू इंक्रीज द प्रोक्योरमेंट मोर पावर इन शॉर्ट टर्म, राइट। सो इसको एक्सटेंड करने की ज़रूरत है, इसके टाइमलाइन को बढ़ाने की ज़रूरत है। एक्सटेंडिंग द पीएम कुसुम टाइमलाइन बियॉन्ड 2022 वुड अलाउ द डिस्कॉम टू अलाइन विद दिस स्कीम एंड देयर पावर परचेजिंग प्लान। सो डिस्कॉम वी नो इज वेरी डिस्ट्रेस्ड एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम। अगर हमें उनको भी प्रॉफिट देख करके चलनी है तो हमें इस टाइमलाइन को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा, राइट। एंड बिकॉज ऑफ कोविड वी अंडरस्टैंड दैट डेफिनेटली इन अ वेरी शॉर्ट स्पैन पूरी जो टारगेट है उसको अचीव करना भी मुश्किल होगा। सेकेंड, इट क्रिएट्स अ लेवल प्लेइंग फील्ड फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन सोलर प्लांट। एक हमें लेवल प्लेइंग फील्ड बनानी है जितने भी डिस्ट्रीब्यूशन हैं सोलर पावर प्लांट्स के। सेटिंग अप अ पावर डिस्कॉम्स इज वन ऑफ द मेन अट्रैक्शन ऑफ ग्रिड कनेक्शन मॉडल, तो दूसरी चीज़ें ये हैं। तीसरी अगर बात करें, वी नीड टू हैव स्ट्रीमलाइन द लैंड रेगुलेशंस, राइट। जो इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन हैं उसको इस्टेब्लिश करनी पड़ेगी, बिकॉज टू क्रिएट अ सोलर पैनल्स वी नीड अ लैंड ऑल्सो, राइट। तो यहाँ पर लैंड रेगुलेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डूइंग सो विल रिड्यूस द डिले इन लीजिंग एंड कन्वर्टिंग द एग्रीकल्चर लैंड फॉर नॉन एग्रीकल्चर पर्पसेस सच एज सोलर पावर जनरेशन, तो सोलर पावर जनरेशन के लिए लैंड भी मैंडेटरी है। फोर्थ, एक सपोर्ट इनोवेटिव सॉल्यूशंस की ज़रूरत है, उसके साथ फाइनेंसिंग भी होनी चाहिए फार्मर्स के लिए। एंड मेनी फार्मर्स स्ट्रगल टू पे 30-40% ऑफ द अपफ्रंट कॉस्ट इन द कंप्लाइंसेज ऑफ द स्कीम रिक्वायरमेंट, तो फार्मर के पास दे ऑलरेडी आर नॉट मेकिंग मच प्रॉफिट, सो इट इज़ वेरी टफ फॉर देम टू कम अप विद द यू नो एनी थिंग विच कैन बी डिपॉजिटेड फ्रॉम देयर एंड। तो यहाँ पे उसको भी रिड्यूस जो क्लॉजेस है 30-40% उसको कम करने की ज़रूरत है। एंड द लास्ट इज एक्सटेंसिवली, जो ये पायलट ग्रिड कनेक्टेड सोलर पम्प्स की बात करें, जो करेंट ऑब्स्टिकल है इज टू अडॉप्ट एंड इंक्लूड द कंसर्न रिगार्डिंग द इकोनॉमिक वायबिलिटी। खास करके हमें देखनी है फार्म सब्सिडीज़ को। ऑलरेडी फार्मर्स को सब्सिडी दी जा रही है बहुत सारे स्टेट्स में गवर्नमेंट की तरफ से, तो उस सब्सिडीज़ में क्या फिर अपफ्रंट कॉस्ट दे करके वो सोलर पावर पम्प्स परचेज करेंगे, दिस इज़ अ बिग क्वेश्चन। एंड अडॉप्टिंग स्मार्ट मीटर्स एंड स्मार्ट ट्रांसफार्मर एंड एंगेजिंग विद फार्मर कैन बिल्ड द ट्रस्ट, राइट। सो दे शुड नॉट बी बॉन्ड विद द क्लॉज दैट यू नीड टू पे द अपफ्रंट कॉस्ट। उनको EMIs पे या फिर बहुत सारे अलग मेथड्स पे भी अवेल कराई जा सकती फैसिलिटीज। एंड द स्कीम इफ इम्प्लीमेंटेड कैन जनरेट थाउजेंड ऑफ जॉब, इट कैन रिड्यूस कार्बन फुटप्रिंट ओवरऑल इन इंडिया एग्रीकल्चर सेक्टर्स पे, एंड इट विल रिजल्ट द ऑयल इम्पोर्ट सेविंग। जितनी भी डीजल्स पेट्रोल, खास करके डीजल से ही जितनी पम्प से वो चलते हैं, तो इस तरह के जो यूजेज हैं उसमें हमारी जो ऑयल की ना इम्पोर्ट जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा बचेगी। सो वी नीड टू इंश्योर कि ईच एंड एवरी फार्मर इज वर्किंग टूवर्ड्स अ रिन्यूएबल एनर्जी, बेसिकली दे आर मूविंग टूवर्ड द सोलर पैनल्स, और जो उनके मोटर्स हैं जो इरीगेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं वो सोलर इनेबल्ड, राइट। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। फॉर दिस गवर्नमेंट हैज़ टू कम अप, दे हैव टू स्टैंड विद द फार्मर्स एंड टू इंश्योर कि उनको कोई अपफ्रंट कॉस्ट ज़्यादा नहीं देनी पड़ती। मूविंग टू द MCQ क्वेश्चंस ऑफ द डे, बिफोर आई प्रोसीड जस्ट टू टेल यू द आंसर्स ऑफ यस्टरडे क्वेश्चंस। फॉर द फर्स्ट क्वेश्चन द करेक्ट ऑप्शन इज बी, फॉर द सेकंड क्वेश्चन द करेक्ट ऑप्शन इज बी। फॉर द फर्स्ट क्वेश्चन इट वॉज सी, फॉर द सेकेंड इट इज बी। Now, first question, this is more or less a static plus current. So, what is inflation? Inflation measures the average price of the basket of the commodities and service over the time.
and inflation is indicative of decrease in the purchasing power in a unit of the country currencies, right? Kai baar aapko questions easy lagte hain, but this also led to marker wrong answers, right? So make sure aap aram se padhe isko, pause kar le video ko, pause karne ke baad jo aapko lage ki correct option hai wo hame comment section mein zarur bataye. Second, Great Indian Bustard, which is something very important for your environment. आपको बताना है इसमें कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हैं. Great Indian Bustard is heaviest flying bird in the world, or the bird happens to be the state bird of Madhya Pradesh. जितने भी states के bird हैं आपको कुछ important states के state bird याद होने चाहिए, because that can be again important for exam. So what you have to do, you have to choose the correct option and write that in the comment section down below. So this was all about the daily news and editorial analysis, followed by the MCQ. If you have any other concern, do let me know. I'll be more than happy to assist you. For time being, I'm signing off. Thank you so much for watching.